गाइज आज मैं एक बर्ड सेटअप पर गया था। वहाँ पर इतने प्यारे मकाओ को देखकर काफी अच्छा लगा। मन करा था इन सारे मकाओ को अपने घर ले जाऊं, पर क्या करें हमारे नहीं है ना। अब सेटअप से इतने प्यारे मकाओ को अलविदा कहने का टाइम आ गया है। फिर उस सेटअप से हम घर आ गए और गाइज मेरे पास भी एक बर्ड है जिसका नाम मैंने राम रखा है, क्योंकि ये बजीज राम भगवान की तरह स्ट्रॉन्ग है। बचपन में अपनी हेल्थ से सर्वाइव करके बड़ा हुआ और आज राम के साथ ऐसा हुआ कि मैंने तो उम्मीद ही छोड़ दी थी। मैं डेली राम के साथ टाइम स्पेंड करता हूँ, चाहे आउटडोर हो या इंडोर हो। आज जब मैं इसे पार्क में लेकर गया तो कुछ बच्चों ने राम को देखकर इसे अपने हाथ में लेने की जिद करने लगे और इतने सारे बच्चों को देखकर राम थोड़ा सा हिचकिचाने लगा और जिसका डर था वही हुआ। ये मेरे हाथ से उड़ गया और मानो ऐसा लगा था कहीं दूर ना चला जाए, लेकिन फिर ये वापस मेरी तरफ आने लगा। हम सारे लोग राम की तरफ भागने लगे। तभी ऊपर से एक चील इतनी तेजी से राम की तरफ आई और राम के पास आके जैसे ही उस चील ने राम को पकड़ा, मेरी और वहाँ पर सब लोगों की सांसें थम गई। मानो ऐसा लगा था कि मेरी जिंदगी का पार्ट